नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम जानेंगे कि क्यों बाइक में डीजल इंजन नहीं होता। डीजल इंजन भारी वाहनों और कारों में इस्तेमाल होते हैं क्योंकि ये ज्यादा पावर और ईंधन की एफिशिएंसी देते हैं, लेकिन बाइक के लिए यह सही नहीं है। डीजल इंजन भारी और बड़े होते हैं, जिससे बाइक की हैंडलिंग और प्रदर्शन पर असर पड़ता है। डीजल इंजन ज्यादा शोर और कंपन करते हैं, जिससे स्मूथ राइडिंग मुश्किल हो जाती है। डीजल इंजन की कीमत और मेंटेनेंस भी ज्यादा होता है। पर्यावरण पर भी डीजल इंजन का बुरा असर होता है, इसलिए बाइक में पेट्रोल इंजन को प्राथमिकता दी जाती है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।